बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब दोस्त? ठीक ठाक हो? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे अल्लाह पाक के रहम करम और फजल के साथ। प्यारे भाइयों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से आपको 20 बकरों की लाट दिखानी है। कुर्बानी 2023 के फुल तैयार बकरे हैं। कल मैंने आप दोस्तों को मोहम्मदपुर बकरा मंडी का विज़िट करवाया था। आज मैं आप दोस्तों को कुर्बानी 2023 के बकरे दिखाने वाला हूँ। तो मेरे प्यारे भाई, वीडियो हमारी मुकम्मल देखनी है। इंशाल्लाह से आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और कमेंट में अपनी राय लाजमी देना कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। बाकी मेरे प्यारे भाई, बाई कैमरे से इनके सारे जानवर आपको दिखाता हूँ। इनकी एज भी बताएंगे, इनकी वैक्सीनेशन भी करा के देंगे। कार्गो पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। अगर आप लोग हमारे फार्म पर विज़िट करना चाहते हैं तो आप लोग आ सकते हैं। बकरियां लेना चाहते हैं या बकरे, जिस तरह के जानवर चाहिए आपको सस्ते और अच्छे जानवर देंगे मेरे प्यारे भाई। अभी ज़्यादा लंबी चौड़ी बातें नहीं करते, बाई कैमरे से आपको जानवर दिखाते हैं। रिक्वेस्ट यही है, हमारी वीडियो पूरी देखा करें मुकम्मल। इसमें से अगर आपको 2 चाहिए, 3 चाहिए, 4 चाहिए या 5 चाहिए, वो भी आपको मिल जाएंगे। नंबर हमारे मौजूद होते हैं, आप उन नंबरों पर रब्ता कर सकते हैं। बाकी कल डेरा गाजी खान की मंडी लगनी है, तो वहाँ पर भी आप लोग विज़िट करना चाहें तो मंडी का भी आपको भी विज़िट कराएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से अभी आपको बाइक कैमरे से जानवर दिखाते हैं। अभी आपको बाइक कैमरे से जानवर दिखा रहा हूँ। सारे के सारे खूबसूरत और ओरिजिनल जानवर हैं। इसके अंदर तकरीबन 2 सिंगू वाले हैं, बाकी सारे मोने हैं मेरे प्यारे भाई। बहुत ही ज़बरदस्त और क्लास चीज़ें ये आपको जानवर दिखा रहे हैं। चला फिरा के सारे एक्टिव जानवर हैं। इसके अंदर कोई बीमार होगा वो हमारा होगा, नुक्स वाला होगा वो भी हमारा होगा। यानी कि अगर मेरे प्यारे भाई आप कार्गो करवाना चाहेंगे तो कार्गो हमारी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। अगर आप लोग आना चाहते हैं, लोकेशन हमारी डेरा गाजी खान में है। इनके चेहरे और क्वालिटी आप दोस्तों के सामने खड़ा नहीं थे। ये देख लें, सारे के सारे ओरिजिनल, नाक में बिल्कुल ही तोता शेप ओरिजिनल चीज़ें। ये देखें मेरे प्यारे भाई, ये चीज़ें होती हैं हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह से। अगर इसमें से आप चुन के लेना चाहेंगे तो वो भी आपको रेट आपको व्हाट्सएप पर मिल जाएगा। अगर आप लोग पूरी लाट लेना चाहेंगे 20 बकरों की, आप टोकन वगैरह भिजवा देना, बाकी पेमेंट आप गाड़ी वाले को दे देना मेरे प्यारे भाई। बाकी ये होता है, आप टोकन भिजवा के ख़ुद भी हमारे फार्म पर विज़िट कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। शादेब गोट फार्म पर, लोकेशन हमारी डेरा गाजी खान में मेरे प्यारे भाई। तो ये दोस्तों वीडियो बनाने का मकसद होता है सही माने में आप दोस्तों को, ताकि चीज़ें दिखाई जाएँ। बहुत ही ज़बरदस्त और क्लास चीज़ें। अगर इनकी एज की बात कीजिए मेरे प्यारे भाई, 6 माह से लेकर 7 माह के जानवर हैं। ज़बरदस्त और क्लास चीज़ें हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह से। दोस्तों आप लोग चेक कर लें। अभी मज़ीद भी आपको चला फिरा के भी दिखा देते हैं। और इनका जो अगर रेट के हवाले से बात कीजिए, रेट आपको मुकम्मल देंगे इंशाल्लाह से। आपको वीडियो पसंद आएगी मेरे प्यारे भाई। वीडियो देखनी मुकम्मल है इंशाल्लाह से। आपको मैं अहमद को बोलता हूँ वो ज़रा 1-1, 2-2 करके आपको दिखा दे, ताकि सही माने में दिखा ले। मैं देखूँ, ये मेरे प्यारे भाई नंबर 1 पे बकरा आ रहा है। इसकी भी क्वालिटी देखें और खूबसूरती ये देखें। ये नंबर 2 पे जैसे आ रहा है, इसकी भी क्वालिटी देखें। अगर अलग अलग लेना चाहेंगे तो इनकी प्राइस ज़्यादा पड़ेगी। ये 3 नंबर पे आ रहा है। और ये देखें, ये 4 नंबर पे आ रहा है और ये 5 नंबर पे आ रहा है। ये सैंपल के तौर पे आपको दिखा रहा हूँ। बकरे सारे एक से बढ़कर एक हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। अगर रेट के हवाले से बात कीजिए, रेट भी आपको बता देंगे मेरे प्यारे भाई। बाकी इनकी खुराक आप इनको तूड़ी, चोकर, खल, गंदम और अभी जंतर का जैसे सीज़न है सब्ज़े में, आप इनको जंतर वगैरह खिला सकते हैं। बाकी हम आपको वैक्सीनेशन भी करा के देंगे अल्हम्दुलिल्लाह से पूरे पाकिस्तान में, जहाँ पर भी आप लोग कहेंगे। कार्गो की सर्विस भी हमारी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। वीडियो के एंड में आप दोस्तों से एक ही रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारे यूट्यूब चैनल शादेब गोट फार्म को सब्सक्राइब, लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर रेट के हवाले से बात कीजिए मेरे प्यारे भाई, ये आपको बिल्कुल ही मुनासिब रेट देंगे। जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये 30,000 के हिसाब से मिलेंगे। अगर चुन के लेंगे तो इसमें से 35 वाले भी हैं, 40 वाले बकरे भी हैं कुछ अल्हम्दुलिल्लाह से। लेकिन आपको 30,000 के हिसाब से बताया। मज़ीद भी अल्हम्दुलिल्लाह से कमी पेशी कर देंगे अगर आप लोग पूरी लाट लेना चाहेंगे तो। ये मज़ीद आपको एंड में चला फिरा के दिखा देता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। दोस्तों ये होता है वीडियो बनाने का मकसद सही माने में आपको, ताकि चीज़ें दिखाई जाएँ और आप लोग चीज़ों को देखें और पता चले। बाकी आप लोग, मैं तो यही आपको मशवरा दूँगा, आप खुद हैं यहाँ पर देखें हमारे बकरे। यही अगर आपको वीडियो वाला माल मिले तो ठीक है, नहीं तो हमारी इस चीज़ की गारंटी होगी। आपको ख़र्चा भी हम देंगे और आपसे माजरत भी करेंगे। ये मेरे प्यारे भाई वीडियो के अंदर में मज़ीद आपको चला फिरा के दिखा देता हूँ। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। इंशाल्लाह से आपका भाई मज़ीद आपके लिए अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आता रहेगा। थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।